doesn't need an introduction, but let me still just say a few things about him. He is, of course, right now the top stand-up comedian that is taking the social media world by storm. His videos are like that, Vikramji, too funny to miss. So Isilie, with love, we forward and share. First one which I saw. Yes. Well, Achhe Din. Somewhere in Delhi he was doing it. Yeah. That was remarkably good. Yeah. And believe me, he's sitting in front of me now. Mm. I clapped. Mm. On radio. We play TV, a lot of your clipping. On the TV, oh, on I clapped. The So, I think wo jo aajkal ek trend hai, you know, too good to be missed, too bad to be missed, and this is too funny to be missed. So, his humor is, of course, connecting with a large segment of society, Vikramji. Age, caste, creed, nothing. It's no bar. So, with more than 700 shows across three continents, he's one of the best known observational comics in India. Abhi Maggie ki baat hum log kar rahe the yahan par. Anyway, I have a question related to that. I don't know how he found out about the Moongfali thing. You know, Gyan Bites mein unhone bataya hai ki koi na koi family mein aisa hota hai jiske saath koi chai nahi peena chahta kyunki wo namkeen mein se Moongfali churata hai. I was telling Samit about it. He says, how? That's me in my heart. That is me, ji haan. Anyway, so his insights and observations are hugely, hugely relatable and amusing. And of course, you know, he jokes about things that are personally painful to him or maybe amusing to him, from marriage to politics to middle class to road traffic, Facebook, social media. And I think he is one of the best gifts of the wired world, Vikramji. Yeah, he is. We are really, really privileged to have Amit Tandonji with us in the studio. Namaskar. Thank you so much. Thanks a lot, Shailja. Namaskar. Bahut, bahut achha lag raha hai humko yahan pe. It's, I think, our privilege to have you in the studio. Sabse pehle main, I know aap bahut chote se time ke liye yahan par hain. I'm going to start with a question jo aap answer karte karte shayad bore ho chuke hain, lekin hamare listeners ke liye I think it is an important question. Aur ye question wohi hai jo kal aap mujhse puch rahe the ki IIT se radio tak kaise. Main puchna chahti hu ki wahan se a corporate guy se married guy, the top comedian, kaise? So the story is, pehle, you know, chote hote the 11th 12th kari to ghar walon ne kaha 11th 12th mein science le lo, wo le li. Phir unhone kaha engineering kar lo, phir humne engineering kar li. Phir unhone kaha MBA kar lo, phir MBA kar li. Phir wo kehte shaadi kar lo, humne shaadi kar li. Phir kehte bacche kar lo, humne bacche bhi kar liye. Then I realized ki kaafi galtiyan ghar walon ne karwa di hain. So probably it's time ki main ek aadhi galti khud karke dekhu. Theek, theek. So, we are so thankful ki aapne ye galti kari. I think the world is happy about your mistake and make more mistakes like that. But you happy? Yeah, I'm very happy. Honestly, I was running an HR consulting business. Haan, I still have that right now. Ji. So, tha kya ke, you know, doing the same business every day, going to the same place. Ji. I wanted to do something separately, not as a career, but as a hobby, jaise ho jata na. So, 5-6 saal pehle, I started going to open mics. Us time India mein just shuru ho rahe the open mics. Achha, open mics, okay. Open mic is a concept where, you know, ek restaurant pub mein koi book karata hai. Yes. You get 5 minutes on stage. Okay, you, like a gig. Okay. So there will be 15-20 people, right, who are doing something else otherwise, but right, they get 5 minutes on stage to perform. Okay. So wo थोड़ा करना शुरू करा. वो भी ये था कि क्योंकि कॉलेज टाइम में ड्रामा थिएटर करते थे. आई यूज टू होस्ट द एनुअल फंक्शन ऑल्सो ऑफ द कॉलेज अ कपल ऑफ टाइम्स. आई डिड दैट एंड यूज टू राइट. तो वहां जाना शुरू किया जस्ट के थोड़ा चेंज हो जाता है, बिजनेस में थोड़ा बोरिंग हो जाता. वहां गए तो मजा आना शुरू हुआ, वैरायटी मिली बहुत लोगों की. पहले तो वही इंजीनियर एमबीएस थे मेरे सिर्फ दोस्त, बट हियर आई मेड फ्रेंड्स इन एडवर्टाइजिंग एक्टिंग. देयर वर स्टूडेंट्स 22 ईयर ओल्ड. ओके, दैट्स हाउ इट स्टार्टेड. धीरे धीरे बढ़ता गया, लोगों को पसंद आया जो मैं कर रहा था. ऑफ कोर्स. और सीन भी ग्रो किया काफी इंडिया में. कॉमेडी क्लब्स खुलने शुरू हुए. जी जी जी. सो आई थिंक अ लॉट ऑफ थिंग्स फेल इनटू प्लेस एट द राइट टाइम फॉर मी. या दैट्स रियली गुड. एंड एज आई सेड, कॉमेडी एंड पर्टिकुलरली योर कॉमेडी, इट्स वन ऑफ द यू नो बूंस ऑफ सोशल मीडिया. नॉट एवरीथिंग इज एज यू हैव डिस्क्राइब्ड इन योर टॉक. यू वर जस्ट लिसनिंग टू दैट, एक्चुअली वी वर जस्ट प्लेइंग इट ऑन एयर एज वेल. तो हम वही बात कर रहे थे कि रात को 10 बजे के बाद
कई तरह की अनवांटेड कैलोरीज ने हमारे पेट की तरफ रास्ता पकड़ा है और मैगी इज जस्ट अ नेम बट मेनी अदर थिंग्स एंड मैगी. और आप कितने खुश हो रहे होते हो कि आज वो दिन है जिस दिन मैंने 7 बजे के बाद नहीं छुआ अन्न को ना, और यह क्या रहा के बाद होता है वो सब, एंड देन इट्स जस्ट सिटिंग देयर, इट्स फाइंडिंग इट्स वे टू योर अंडरआर्म्स एंड योर थाइस एंड ओपनिंग द फ्रिज, दोस लिटिल नास्टी कैलोरीज यू नो. सो उस ऐसा ही एक फ्राइडे रात को हुआ सीन. सीरियसली आई एम नॉट किडिंग, फ्राइडे मेरा बड़ा डिप्रेसिंग डे था. वैसे फ्राइडे को हम जनरली बाहर या मस्ती वस्ती करते हैं. उस दिन मैंने, हम लोगों ने बहुत कुछ सस्ता सा खाया 7 बजे के पहले, बस हो गया और नहीं खाएंगे. फिर 11 बजे करीब मैं कुछ और खा रही थी और ये सोच रही थी, एंड दिस इज अ क्वेश्चन फॉर यू एंड आई वाज टॉकिंग टू विक्रम जी एज वेल. इट्स काइंड ऑफ अ क्वेश्चन ऑफ ह्यूमैनिटी एंड नॉट सीरियस. आप तो उसको ले आएंगे वापस अपने कॉमिक स्टाइल में, लेकिन इट इज लाइक एन इवोल्यूशनरी क्वेश्चन. वी आर ऑल प्लेग्ड बाय दिस. आपका फेसबुक वाले वीडियो को सुन के मैं सोच रही थी कि वी ऑल वॉन्ट टू बी लाइक्ड, लाइक्ड एंड नॉट टू बी एक्सक्लूडेड एंड नॉट टू बी क्रूसीफाइड. यू नो, हमें लगता है सब हमें पसंद करें, हमें लाइक दें और हम अच्छे हैं. बट हियर यू आर ऑन द स्टेज विदाउट एनी बैकअप, राइट? कोई ऐसा नहीं है जिसको आप ब्लेम कर पाए कि इसकी वजह से मेरा प्रोग्राम अच्छा नहीं हुआ या खराब हो गया या लोगों को अच्छा नहीं लगा. एंड यू पुटिंग योर सेल्फ in, you know, just open, very sort of vulnerable. You're putting your beliefs and standpoints and viewpoints right there for people to judge. So jab wo sab aap karte hain, do you ever face the fear of being rejected, mocked or judged? हाँ, वो हर बार थोड़ा सा तो होता है. तो उसके लिए क्या है कि यू नो विद टाइम यू लर्न. तो होता क्या है कि यू नो दिस इज मोर लाइक यू नो ट्रेड सीक्रेट दैट आई एम टेलिंग. होता क्या है कि जब भी हम कोई शो करते हैं, यू नो एज अ कॉमेडियन, वन यू नो द डिफरेंस बिटवीन अ कॉमेडियन एंड अ फनी फ्रेंड इज कि एज अ कॉमेडियन यू हैव टू गो आउट एंड मेक स्ट्रेंजर्स लाफ एवरी डे. दैट्स राइट. ओके जी. दोस्तों को हंसाना अलग बात है, उसके आपको कनेक्शन है. एग्जैक्टली, यहाँ आपको हर बार कनेक्शन बनाना होता है. जी. सो द फर्स्ट थिंग दैट यू हैव टू डू इज दैट व्हेन यू गेट ऑन स्टेज इन द फर्स्ट 5 मिनट्स यू बिकम फ्रेंड्स विद द ऑडियंस. ओके, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट अकॉर्डिंग टू मी. सो वट आई वुड डू टिपिकली इज के मैं थोड़ा सा पहले पूछ लेता हूँ, और जैसे ऑर्गेनाइजर्स हैं, सो यहाँ जैसे हार्ट एंड सोल इवेंट्स हैं या कहीं पर भी मैं जाता हूँ आउटसाइड इंडिया, इंडिया में हर तरीके के इवेंट्स होते हैं हमारे, कॉर्पोरेट इवेंट्स होते हैं, डीलर मीट्स होती हैं या टिकेटेड इवेंट्स कहीं, तो मैं पहले थोड़ा पूछ लेता हूँ ऑडियंस किस टाइप की आ रही है, क्या बैकग्राउंड होता है लोगों का. ठीक है. सो आई डू अ लिटिल बिट ऑफ यू कैन कॉल रिसर्च और वट एवर. सो आई यूज दैट इन द फर्स्ट 5 मिनट्स वेयर यू स्टार्ट you know becoming their friend, you know they're talking about their references. okay, उसके बाद थोड़ा सा आसान हो जाता है लोगों के साथ कनेक्ट करना. जी जी जी. तो वो करना पड़ता है. हाँ, but every time there is that fear of you know कि कुछ भी गलत हो सकता है and there is no backup. like मतलब आप ही हो, स्टेज है, कोई और एक्टर नहीं है, कुछ नहीं है. सही बात. तो हो भी जाता है. लेकिन वो you know to think on your feet for those 5 minutes, वो that's amazing what you do to be able to build that rapport with the audience so quickly. हमें तो कई बार lifetime लग जाती है to understand all that. It's not generally thinking on the feet. Honestly, very few times it is thinking on the feet. You have to do your preparation. मतलब अगर आप प्रिपरेशन नहीं कर रहे हैं, एटलीस्ट आई डोंट हैव दैट टैलेंट कि मैं मतलब सब कुछ स्टेज पे क्रिएट कर सकूं. देयर विल बी सम कन्वर्सेशन दैट विल हैपन ऑन स्टेज, बट लार्जली आई विल यू नो सिट डाउन एंड मेक नोट्स, आई विल यू नो गो थ्रू इट इन माय माइंड कि हाँ इस बारे में बोल सकता हूँ. जैसे न्यूजीलैंड गया था मैं, तो वहाँ आई स्टार्टेड विद कि मैं आया वो चैंपियनशिप ट्रॉफी जो अभी क्रिकेट चल रही थी, तो सेड मैं लैंड किया हूँ यहाँ पे, तो मैंने मैच देखा, तो इंडिया हार गया श्रीलंका से. आई वाज अ लिटिल डिप्रेस्ड, बट देन आई थॉट कि चलो मैं तो न्यूजीलैंड में हूँ. और टाइम लैग भी है. फिर उसके 2 दिन बाद तुम लोग साले जाके बांग्लादेश से हार गए.
So, you know, then you do something about that. So, you try to build a connection. Yeah. Then I talked about New Zealand a little bit. You do a little bit of research. Ki, New Zealand army 4,500 logon ki hai. Uh-huh. So, I talked about that. Ki, itne to hamare army wale Delhi Kent mein atke hote hain, traffic jam mein jitna. You know, so stuff like that we'll talk about. Yesterday, Vikram ji. New Zealand has more sheep than the human. अरे वहाँ कुछ भी नहीं है लोग 45 लाख लोग हैं पूरे कंट्री में सो यू आर एक्चुअली आई टोल्ड देम सो द प्राइम मिनिस्टर वाज देयर एक्चुअली सो आई टोल्ड देम यू आर बेसिकली अ यूनिट ऑफ पॉपुलेशन इन इंडिया लाइक दिल्ली इज 5 न्यूजीलैंड या यू नो हाफ अ न्यूजीलैंड ट्रैवल्स एवरी डे बाय मेट्रो टू वर्क इन दिल्ली यू नो इट्स दैट ट्रू डिफरेंस इज टू मच एंड दोस एनालॉजीज दैट यू पिक अप इज वेयर द ह्यूमर कम्स इन ना जैसे कल बात हो रही थी कि एरो टाउन की बात हो रही थी तो मैं तो बड़ी शराफत से मैंने कहा एरो टाउन बड़ा अच्छा हिस्टोरिक टाउन है स्वामी जी बोलते हैं कि 150 साल पुरानी तुम्हारे घर में साड़ियां होती हैं स्टोरी क्या है सो यू नो आई मीन द सेम थिंग यू वुड से डिफरेंटली अरुण जी बैठे हैं यहाँ पे हार्ट एंड सोल प्रोडक्शन के यू नो ही विल हैव हिज ओन एनालॉजी लेकिन दैट्स वेयर द ह्यूमर कम्स इन दैट्स द थिंकिंग ऑन द फेट आई थिंक यू नो ऑफ कोर्स दैट एंड यू नो वी कांट रियली अनलेयर एनी आर्टिस्ट बट समटाइम्स यू गेट क्यूरियस अबाउट हाउ यू डू व्हाट यू डू बट किसी और दिन अलग से बैठेंगे तो बड़ा लंबा कॉन्वर्सेशन है लेकिन ऑफन देयर इज अ टेंडेंसी यू नो कि कॉमेडी है तो कॉमेडी है तो ये फनी है ये रियल नहीं है ऐसा लोग सोच सकते हैं पर मेरा पर्सनल व्यू है कि द ऑनेस्टी एंड द इंटेग्रिटी एंड द वल्नरेबिलिटी यू शेयर ऑन स्टेज इट्स प्रॉब्ली मोर रियल देन रियलिटी इन मेनी वेज एंड It's a great way to self-introspect. So, आपके लिए transformational होता है comedy करना? हाँ, so there are two ways of doing comedy. You know, one is where you tell a joke, okay, or you do a mimicry, okay. So that's something that you've just created from outside. कि हाँ ये सोचा कि ये एक setup है और ये एक punch है. जी, okay? जी. उसमें कोई reality नहीं है. जी. ठीक है. पर जो मैं करता हूँ ठीक है एंड थोड़ा सा अटेम्प्ट भी मारता हूँ और एक्चुअली नेचुरली भी वैसे ही निकलता है मोस्ट ऑफ व्हाट आई से इज व्हाट आई हैव एक्सपीरियंस्ड इन लाइफ द एडवांटेज ऑफ डूइंग दैट इज के जब आप कुछ ऐसा करते हैं ना तो नॉर्मली वो सबके साथ हुआ होता है क्योंकि मैं एक मिडिल क्लास इंडियन हूँ और मिडिल क्लास इंडियन थैंक्स टू अवर रिप्रोडक्शन कैपेबिलिटीज सारी दुनिया में फैले हुए हैं तो वो हर जगह है तो सबको लगता है कि ये मेरी स्टोरी बोल रहा है बिल्कुल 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 सो द एडवांटेज ऑफ डूइंग दिस इज दैट देन दे टेक दैट जोक बैक होम ओके इफ यू विल सी अ लॉट ऑफ कॉमेडी व्हेन इट्स जस्ट यू नो अ सेटअप एंड अ पंच सेटअप एंड अ पंच यू विल लाफ एट द जोक बट टू डेज लेटर यू डोंट रिमेंबर द जोक एग्जैक्टली एग्जैक्टली ओके बट व्हेन इट्स योर स्टोरी यू गो बैक एंड लिव दैट जोक अगेन कि मेरे फादर यही बोल अरे आज फिर भेज दिया मेरे को सोडे लेने के लिए यू नो या आज मैं फिर प्रेशर कुकर की सीटियां भूल गई हां सो दैट्स So that's the attempt that you know you could take, because when I tell my story one you know me as a person so थोड़ा एक कनेक्ट बनता है ठीक है ये नहीं है कि मैं एक घंटे का सेट अगर करके जा रहा हूँ स्टेज पे आफ्टर दैट यू डोंट नो एनीथिंग अबाउट मी दैट वेदर आई एम मैरिड आई हैव किड्स दिस दैट बट इन दिस केस व्हेन आई डू इवन 10 मिनट्स ऑन स्टेज यू नो इसके पेरेंट्स ऐसे होंगे इसके बच्चे ऐसे होंगे इसके यू नो एंड दैट लीव्स अ कनेक्शन आई थिंक दैट हैज वर्क्ड फॉर मी नॉट लॉट ऑफ टाइम्स इट्स नॉट कॉन्शियस बट Fortunately, it's kind of come in naturally, तो काम कर गया था। I think वो naturally वाली जो बात है, वो बहुत लोगों का मैं देखें feedback जो आपके post वगैरह पे होते हैं, वो ये है कि you have very personable style ना, बहुत ही natural style है, your body language and your colloquialness in your language is so जो आप connection relation की बात कर रहे हैं, आपका content भी नहीं, उसका presentation भी बहुत relatable है। कि अगर वही कंटेंट आप किसी और भाषा में या किसी और बॉडी लैंग्वेज के साथ प्रेजेंट कर रहे हो तो शायद हम इतना रिलेट नहीं कर पाते बट द वे यू प्रेजेंट योरसेल्फ ऑन स्टेज इज वेरी रिलेटेबल आई थिंक पर्सनली टू मी तो
30 सेकंड का ब्रेक लेते हैं एंड हमारे साथ अमित टंडन जी हैं. 9331 3000 पे आप बात कर सकते हैं अगर उनसे एक दो मिनट हम शायद. और एक इसके बाद में हमेशा जो बताती थी वो था हार्ट एंड सोल प्रोडक्शंस प्रेजेंस एंड आज हमारे साथ साक्षात अमित टंडन जी स्टूडियो में है. तो मुझे लगता है कि यू नो उससे ज्यादा क्या इस बात की वो हो सकती है कि ऑफ कोर्स दिस शो विल बी द बेस्ट इन जुलाई इन सिडनी 15th of July. जी हाँ, दो शो हैं 3 बजे और 7 बजे परफॉर्मिंग आर्ट्स सेंटर ड्यूरल में. और आई डोंट थिंक देयर आर मेनी टिकट्स लेफ्ट लिसनर्स, सो जो भी है गो ग्रैब देम एंड दिस इज गोइंग टू बी नॉट टू बी मिस्ड इवेंट. एंड अमित जी हैज कन्फर्म दैट इट विल बी ऑल न्यू मटीरियल. Yeah, is nothing it, from my videos that you yeah, seen. Yeah, exactly, sir. It'll be brand new. Amit ji, main ye wo jo maths ki PhD aur cooker ki CT ka connection hai. Wo I could not believe somebody can pick up such a subtle and so important thing. I don't remember. Abhi count kari thi. हाँ. और अभी भूल गई हूँ कि दो हो गई थी कि तीन, क्योंकि वी थिंक कि तीन सिटी में बंद करना है. हाँ. तो दैट मैसेज अप आवर माइंड. अरे प्रॉब्लम ये होती है जब मम्मी बोल के जाती कि मैं जा रही हूँ 10 मिनट. हाँ. ठीक है, तीसरी सिटी के बाद बंद कर दियो. हाँ. वो जो प्रेशर होता है ना. क्योंकि भूल जाता है आदमी, तीसरी सिटी तक समाओ भूल जाता है. और अब वो मम्मी से अब वाइफ पे आ गया है. हाँ. वो ज्यादा टेंशन हो जाती है. तो तीन जने होते हैं घर पे, मैं और दोनों बच्चे हैं. अब वो 10 मिनट के लिए गई है, सुनो तुम ध्यान रख लेना, मैंने चावल रखे हुए हैं. वो हर बार सड़ने हैं, मेरे को पता है. मतलब जितना मर्जी. Yeah, but it's not just you. Even I have trouble remembering my own pressure cooker CTs. And yeah, maths mein PhD acha hai, maine nahi kari, maine koi aur subject mein kar li isi wajah se. Main Heart and Soul Productions ke Arun Nanda ji bhi hamare sath baithe hain aur 15 July ka show ho raha hai. Aur hamare listeners ko bataiye ki kya, what are you expecting for? Like kis tarah ki audience expect kar rahe hain aur kis किस तरह का मटेरियल तो नहीं पूछना चाहिए मुझे. But what is it that you know you looking forward to in July? I think you know from the response it looks like the audience is pretty excited. They are. I heard total of 100 tickets are left. Yeah, that's right. Not even 100. Sydney का ये, बाकी भी cities का book out कर रहा है. आपको अपने plane ticket book करने पड़ेंगे अगर आप Sydney miss करोगे listeners. So they are this pretty excited. This actually happened in London. Like, जी. Somebody flew down to Edinburgh to watch the show क्योंकि London sold out. Sold out. Which is very sweet. Like you know, as a artist, I feel very fortunate. Somebody will make that effort. Absolutely. तो audience generally काफी supportive मिली है हर जगह, थोड़ी जोशीली दिखी है. जी. और तो I think that's what I'm expecting. Okay. It's normally people, a lot of people that I see even when I'm performing outside India is people who've grown up partly in India. जी. So they relate to my stories honestly way more than somebody who's born and brought up. इन ऑस्ट्रेलिया. तो और वो ऑडियंस मेरे ख्याल में काफी है हर जगह ही, अच्छी खासी है. तो जिन्होंने वो स्टोरी सुनी हुई है या वो जिए हुए हैं, जो स्कूटर पे पीछे बैठ के गए हुए हैं, जिन्होंने कूलर ठीक किए हुए हैं, यू नो Is there a particular topic or couple of topics that you particularly prefer क्योंकि that you know will tickle the imagination? हाँ, तो वो घूम फिर के एक तो वही पेरेंट्स का आ जाता है. ठीक है, तो पेरेंट्स के बारे में बात होती है बिकॉज सबके पेरेंट्स के कुछ कॉमन यू नो होते हैं ट्रेट्स की जो उन्होंने लाइक जैसे पेरेंट्स जो है उनका मुझे लगता है कि वो साइंटिफिक डेटा मतलब इतने कॉन्फिडेंस से वो कोट करते हैं तुमको लगता है कि रिसर्च उन्होंने ही करी थी. ठीक है, और कुछ नहीं होगा उसके पीछे. लाइक हम बचपन से सुनते आ रहे हैं टीवी ज्यादा देखेगा तो आंखें खराब हो जाएंगी. कभी उन्होंने कोई रिसर्च नहीं पढ़ी है, बस उनका फील है. ठीक है, तो वो बहुत सारी ऐसी चीजें पेरेंट्स तुमको बोलते हैं कि अच्छा ये इसको ऐसे ज्यादा तेज चलाएगा हाथ में तेरे दर्द हो जाएगा, अंगूठा खराब हो जाएगा.
उसका कोई रिसर्च नहीं है, बट वो पेरेंट्स वो इतने कॉन्फिडेंस से तुमको समझाते हैं ना बहुत सारी ऐसी चीजें जिनके पीछे कोई साइंटिफिक बेसिस नहीं है. अब वो जो था कि स्कूल के लिए 7-7 किलोमीटर जाना पड़ता था. हाँ. टाउन प्लानिंग इतनी मेस्ड अप है, मैं तो एज एन आर्किटेक्ट मुझे इतनी शर्म आ रही थी कि सबके स्कूल इतनी दूर थे और बीच में नदी और रिवर भी थे. हाँ, वो सभी ने वही कहानियां सुनी हुई है समाओ तो. नीचे बैठ के पढ़ते थे. हाँ, वो पेरेंट्स वही वो जरूर सुना होता हर एक. तो नो डेफिनेटली आपको वो आप अरुण जी 15 जुलाई के बारे में कुछ. हार्ट एंड सोल प्रोडक्शन वेरी एक्साइटेड 15 जुलाई एंड हमारे पास 1100 टिकट्स थी दोनों शोज की मिला के एंड आई थिंक वी आर सिटिंग एट अराउंड 1000 प्लस नाउ एंड दिस इज यू नो फ्यू months to go, say yes. a month to go month, easily. कि generally हम लोग ये भी another बड़ी common सी चीज़ है अमित जी कि हम लोग last week पे पागल होते हैं टिकट ले रहे थे क्या और वो होगा पागलपन but they will have nothing. सिडनी के साथ साथ इनके we have covered all major cities as well. That's right, that's right. सिडनी में अगर कोई miss out कर देता तो nearest जो है वो मेटलैंड में न्यूकासल में है. अच्छा 20th July that they can do yeah. They can join. I'll come along for that as well. Yes, yes. दो घंटे की ड्राइव है. हाँ, वो भी है. So, that's tickets are going very fast. और हम तो फिर आज पहली कर रहे हैं. हाँ बिल्कुल कर रहे हैं. आज तो मैरिड गाय हमारे साथ में है. I know. We should do that actually. Yeah. What? We do like just a little thing we play. थोड़ा सा difficult करते हैं तो we play a little voice of an artist. Okay. They have to recognize it. Okay. And that is to win 2 tickets. Okay. To your show. Okay. तो अभी हमने दो set of 2 tickets दिए हैं और शायद आज थर्ड राउंड है जो फिनिश होगा. आज थर्ड फिनिश हो रहा है या नेक्स्ट थर्ड फिनिश है. लास्ट वीक से शुरू हुआ था. 2 weeks में हम 2 ticket देते हैं मिला. सॉरी इट्स वेरी कंफ्यूजिंग. आई कांट कीप अप. आई यस सो वी विल डू दैट. छोटा सा ब्रेक लेते हैं. आई नो कि आपके पास बहुत टाइम नहीं है बट 30 सेकेंड के बाद वापस आते हैं. एक और क्वेश्चन है मेरे पास पूछने को. लिसनर्स हमारे साथ अमित टंडन है स्टूडियो में. 9331300 पे आप बात कर सकते हैं. हम 9331300 लिसनर्स म्यूजिक तो हम सुनते रहेंगे किसी और दिन भी. आज हमारे साथ अमित टंडन जी हैं तो उनका टाइम फुल्ली यूटिलाइज करना चाह रहे हैं तो इसलिए वी आर बैक ऑन FM 89.7 ईस्ट साइड रेडियो वॉइस ऑफ इंडिया में आप जुड़े हुए हैं दोस्तों. 9331300 पर हमसे बात करिए या हमारे फेसबुक पर भी कनेक्ट कर सकते हैं, मैसेजेस भेज सकते हैं. कॉमेडी अगर फिलोसफी की तरफ से आए तो मुझे लगता है कि इट इज काइंड ऑफ अ मोरल एंटरप्रेन्योरशिप. Yeah, mm-hmm. you come up with concepts and themes that reflect upon society's yeah. lows and highs, and it has the power to change as well, na? Because society can reflect upon themselves. कि ये trend है इसलिए आपने पकड़ा है. मैं कभी एक मतलब सोचा नहीं उस हिसाब से. You know, if that happens, it's good. But yeah. honestly, मुझे ये होता है कि कोई आदमी मतलब effectively मेरे को 2.5-3 घंटे 4 घंटे दे रहा है अपनी life के आने जाने का और शो का मिला के somebody is spending 4 hours you know he's giving me 4 hours of his life so पैसा वसूल होना चाहिए. हाँ, so honestly देखो 4 घंटे आजकल लोग अपने माँबाप को नहीं देखते. ठीक है, so if somebody is giving me that time I want to ensure जी. that they have the best of time जी. you know for those four, you know in that and go back and think कि हाँ जी worthwhile था जी, so जी, that's the only, that's the only. हाँ. and I think वो clarity अगर है हाँ. तो बाकी चीजें will fall into place haan, anyway. Okay. Nahin, to, you know, it can make your mind really messed up haan. If you're thinking too much about things. हाँ, मतलब आप अपने आप को ऑडियंस से थोड़ा ऊपर सोचने लग जाओ तो वो मेरे ख्याल में गलत हो जाता है. मतलब अगर मैं सिर्फ अपनी फिलॉसफी झाड़ता रहूँ एंड आई डोंट केयर अबाउट द ऑडियंस तो वो इट वोंट रिलेट. कोई ऐसा इंसिडेंट बताइए जो याद रहता हो, आपको हंसाता हो, गुदगुदाता हो. हाँ नहीं, ऐसे तो काफी सारे होते हैं, रोज ही होते हैं मतलब. उल्टा होता हो, आप हमें हंसाते गुदगुदाते, आपको किसी ने हंसाया गुदगुदा दिया हो. आई थिंक नहीं, दैट हैपेंस अ लॉट ऑफ टाइम्स. मतलब कि
खास करके बच्चों के साथ, मतलब बच्चों के साथ क्या होता है कि बच्चों, बच्चे ना बड़े ऑनेस्ट होते हैं जी. ओके जी. सो वो एग्जैक्टली बोल देंगे जो इनके दिमाग में चल रहा है. जी जी. ओके जी. सो वी वर एट दिस एयरपोर्ट, आई थिंक वी वर कमिंग बैक फ्रॉम लंदन एंड वी हैड अ स्टॉप ओवर वहां पे. तो वहां ना वो मसाज चेयर पड़ी थी. ओके विच हैड लाइक $10 और समथिंग. तो $10 से 15 मिनट का मसाज. एंड दे सेड यू नो फील गुड फॉर 15 मिनट्स और समथिंग. तो एंड माय डॉटर सेड कि ये क्या है, ये मसाज चेयर है. शी सेड किससे क्या होता है. तो कहती है, मैंने कहा कि 10 मिनट बैठोगे मसाज होगी. तो मसाज से क्या होगी. मैंने कहा मजा आएगा. तो कितने पैसे लगेगा. तो 500 रुपए. कहती पापा इससे ज्यादा मजा तो मोमोज खाने में आता है, वो 40 रुपए के आते हैं. उनका कॉन्सेप्ट ही अलग है. बट आई फाइंड दोज थिंग्स वेरी फनी, यू नो, स्पेशली व्हेन यू आर टॉकिंग टू योर चिल्ड्रन. देयर पॉइंट ऑफ व्यू इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम द वे वी थिंक. एब्सोल्युटली. एंड दैट ऑल गोज इनटू योर मटेरियल, डजंट इट. हां, वो मटेरियल तो फिर जो आप अपने आसपास देखते हैं, ट्रैवल कर रहे हो आप, जाते हो शॉप्स में, आपको मतलब जैसे मैं वो बात कर रहा था, अंग्रेज तो बेवकूफ बना रहे हैं हम लोगों को. अब सामान बेचने को बचा नहीं है. अब आप लाइक इन स्टोर इन क्वींसटाउन डे बिफोर यस्टरडे, यू आर बाइंग स्टफ एंड यू आर बाइंग एग्स. तो वहां पे एग्स हैं अनकेज्ड हेंस वाले एग्स. फ्री रेंज. मतलब वो मुझे कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आया कि मतलब वो भी एक तरीका निकाल लिया बेचने का भी. अंडे चाहे वो भागी है मुर्गी चाहे नहीं भागी, मेरे क्या फर्क पड़ता है. वो बेसिकली क्या कह रहे हैं, हमने मुर्गी की आजादी नहीं ली, सिर्फ उसके बच्चे लिए उससे. फर्क पड़ता है, पड़ता है फर्क. बिकॉज वो जो केज्ड होती है, हाँ, वो अंडे डिप्रेस्ड अंडे होते हैं. उसको खाने से डिप्रेशन बढ़ता है. खुली हवा वाले. I was reading about decision making. I don't know, अभी याद आया मुझे, थ्रो इन कर देती हूँ कि कई बार हम लोग को लगता है कि हम अपने डिसीजन खुद कॉन्शियसली डेलिबरेटली कर रहे हैं. बट दिस गाय वाज टॉकिंग अबाउट हाउ देयर इज लॉट ऑफ फैक्टर्स दैट मेक यू मेक योर डिसीजन. तो जो ये अंडे वाली बात है, सो चार अंडे रखे हैं, चार डिफरेंट ऑप्शन, फ्री रेंज, ऑर्गेनिक, अनकेज्ड and grain fed or something. And we think that we know we don't want uncaged one, we'll go with grain fed. But this guy says that because the uncaged one was there, it helped you make the choice to go grain fed. So I think isliye angrez ne confuse kiya hua hume jisse ki we can be quite decisive and get out of the store in 5 minutes. But yeah, it is mind boggling to see in the stores the kind of things. And you I don't know. ये डिप्रेशन वाली बात पे थोड़ा सा रिसर्च करनी होगी हमको. वो मोमो वाली बात से याद आया, मैंने ज्ञान बाइट पढ़ी कल आपकी. उसमें ये था कि मतलब द ओनली टाइम क्या बच्चों को मोटिवेट करने के लिए, दैट्स व्हाट दे आर टोल्ड, कि वापसी में ग्रोसरी केयर भेज रहे हो अगर बच्चे को, तो अगर ये बोल दो कि वापसी में आते हुए मोमो ले आना, तो वो बड़ी जल्दी जाएंगे. दिस इज द फनी थिंग. मुझे थोड़ी नर्वसनेस थी शुरू में आपसे बात करती हूँ कि आई एम रियली बैड एट टेलिंग जोक्स. सो बैड, मतलब अभी आपने देखा कि मुझे पता नहीं पन कहाँ है और कहाँ पे अपनी आवाज को मॉड्यूलेट करना है और क्या करना है. एंड स्पेशली जो सेल्फ डेप्रिकेटिंग इनसाइट्स होती है ना अबाउट योर सेल्फ, यू थिंक कि अपने ऊपर जोक करके आप अच्छा कनेक्शन कर सकते हो. वो तो मेरे इतने फ्लैट होते हैं ना, मतलब उनकी टाइमिंग इज टोटली ऑफ. अभी कुछ दिनों पहले मैं अपना डेंटिस्ट का वो एक्सरे लेने गई थी, जॉ का कुछ वो एक्सरे कर रहे थे. तो आई हैड टू स्टैंड एंड पुट माय चिन ऑन समथिंग एंड द एक्सरे थिंग विल गो अराउंड, राइट. सो द चिन थिंग वाज हियर, सो आई वाज हैव डूइंग अ सेल्फ डेप्रिकेटिंग जोक. आई सेड ओ यू हैव टू lower it right, you know, I was taking a thing on my height and I said you have to lower the thing all the way to your lowest setting or something. See, mujhe abhi joke bhi nahi ho raha, kya ho raha. And she said yeah I can only do one thing at a time. To maine kaha maine joke kar rahi thi. Aisa hua. So if you had to give a tip to someone like, agar mujhe aapka spot lena ho top comedian ka, mujhe kya karna hoga? आई थिंक वही पहले 4 साल धक्के खाने पड़ेंगे. फिर आर्ट एंड सोल से मिलिए. अच्छा, फिर आर्ट एंड सोल से. या आई एम वेरी बैड एट जोक टेलिंग.
Even yahan pe bhi, I forget the pun. I forget the thing. So, you know, I love your jawab. Jo aapka wo hota hai na, jo hitting point hota hai. Usme jo aapki voice ka texture hota hai, wo bada interesting hota hai. No, it doesn't go high, it actually goes kind of low. and the style he speaks. Yeah, that is good. Very relatable. That matters. connection ban jata hai khatak se. Ji, absolutely. Kyunki the way he say things, the way he moves. Yeah. On the stage. इनका मुझे एक याद है व्हाट्सएप पे जो सुबह सबसे पहले 6 बजे उठकर गुड मॉर्निंग वाला आता है. ओह माय गॉड. यार एक बात और है. मैं अभी मेरी रीस्टार्ट की है फेसबुक. हां जी. आई गॉट 90% ऑफ देम गॉड्स पिक्चर्स. गुड मॉर्निंग गॉड. अनफ्रेंड देम नाउ. हाउ कैन आई डू इट? हाउ कैन आई जस्ट unbelievable. Vikramji says, last time he says on the radio that why do people have the same angle on their photo? Bas niche kapde change hote ja rahe hain, angle same hai, bilkul same hai. So, and then he said that actually that changed a few people's selfie. No, that angle has changed now. Angle has changed. We're doing a lot of transformational stuff on this radio, Amit ji, believe me. That angle has changed a little bit. थोड़ा चेंज हुआ है अभी. आपका बहुत टाइम नहीं लूंगी. जाते आते फेसबुक पे कमेंट आपने किया है. लेकिन टू ऐड टू दैट, लाइक डू यू हैव समथिंग एल्स टू से, लाइक मोर? आप जैसे डिस्प्ले पिक की बात कर रहे थे जी. आई थिंक द बिगेस्ट प्रॉब्लम इज कि मतलब आई थिंक दैट समथिंग दैट फेसबुक शुड डू जी, कि जब आप स्टेटस डालते हो ना, उसके मूड के हिसाब से आपकी डिस्प्ले पिक चेंज होनी चाहिए. अच्छा. क्योंकि लोगों की कई बार फोटो होगी कि वो नाच रहे हैं पर वो लिख रहे हैं रेस्ट इन पीस एक्स वाई जी, क्योंकि फोटो नहीं चेंज होती. तो बंदे को लगता है कि वो उसी एक्सप्रेशन में, क्योंकि आपकी फोटो आती है उसके साथ स्टेटस लिखा होता है. तो आप गालियां दे रहे हो तब भी हंस रहे हो, दुखी हो तब भी हंस रहे हो, हंस रहे हो तब भी हंस रहे हो, नो रो रहे हो तब भी हंस रहे हो. तो वो थोड़ा इश्यू हो जाता है. लाइक आई थिंक फेसबुक में एटलीस्ट फेसबुक को रियलाइज करना चाहिए कि अब फोटो चेंज कर दो, एक्सप्रेशन चेंज हो रहा है. या आप किसी को गालियां दे रहे हो पर आपकी डिस्प्ले पिक में आपने भगवान को लगा, आपने तो भगवान को बदनाम कर दिया. दैट्स राइट. आशीर्वाद की तरह लेनी पड़ेंगी गालियां. जय शिवा. बिल्कुल सही बात कह रहे हैं. जैसे रेस्ट इन पीस का हम किसी को अगर कंडोलेंस कर रहे हैं और बट एटलीस्ट नाउ देयर इज द ऑप्शंस ऑफ क्राइंग फेस. पहले तो वो भी बड़ी मुश्किल होगी. डिस्प्ले पिक तो कम इज द प्रॉब्लम. तुम्हारी शक्ल तो ऐसे वो पाउट करते हुए है, ठीक है, और आप फ्यूनरल में चेक इन कर रहे हो. लाइक एक छोटा सा किस्सा याद आ गया. अभी पिछले साल मुझे अनफॉर्चुनेटली इंडिया जाना पड़ा. मेरे मामा जी की डेथ हो गई थी. तो आई वाज इन क्रिमेशन ग्राउंड में था वहाँ पर. तो साथ में कुछ और एक और हो रहा था. सो हमारे हिंदुओं में होता ना, फूल चुनते हैं चार दिन के. तो वो फूल चुनने आए हुए थे. तो वहाँ पे एक आंटी जी थी, उन्होंने अपना आईफोन निकाला और एक लड़के को बोला, बेटे एक ये सेल्फी ले ले मेरी इनके साथ लास्ट क्रिमेशन ग्राउंड पे फूल चुनते हुए. ये आपने देखा अपनी आंखों से? मेरे साथ में बिल्कुल था. सो फेसबुक के साइड एंड वी हैव टू एक्नॉलेज दैट दिस इज सेइंग समथिंग ना. मुझे ऐसा लगता है कि सोशल मीडिया पे हो रहा है. We can't ignore this. मतलब इट इज पार्ट ऑफ अस somehow. How I look at it is, technology is not changing us. It is revealing what we are. चक्कर ये कि टेक्नोलॉजी से पता चल रहा है कि हम अंदर से हैं क्या? क्या है कैसे? तो हम ऐसे हैं. ये मुझे थोड़ा सा डर लग रहा है सोच के कि हम ऐसे हैं. You know? अगर दो चार लाइकिंग ना हो तो डिप्रेस हो जाता है बंदा. या अंडे खा ले अनकेज तो भी हो जाता है. बट 15 और सारे कितने हफ्ते तक है? सॉरी, केज 15 से 15 से
इवेंट स्टार्ट होंगे अमित के 15 जुलाई से सिडनी से जी एंड विल गो अप टू 23rd ऑफ जुलाई लास्ट शो विल बी इन पर्थ जी 14th से एक्चुअली देखा है तो मीट ग्रेट तो सबके लिए बहुत बहुत आपको शुभकामनाएं दोनों को अमित जी को और अरुण जी आपको भी हार्ट एंड सोल प्रोडक्शन इज डूइंग अ ग्रेट जॉब आई थिंक इट्स समथिंग यू नो इस सबसे बाहर देखना जो सिडनी में हो रहा है वो आपने किया है बाय ब्रिंगिंग अमित टंडन जी आई थिंक दैट्स इट विल बी समथिंग वेरी रिफ्रेशिंग इज अ ग्रेट आर्टिस्ट उनके ग्रेट परफॉर्मेंस मैंने देखा और जिस पहली बार देख के ही मेरे को ना ऐसा लगा कि नहीं आई वांट दिस कार एब्सोल्युटली नो आई रिमेंबर टॉकिंग टू यू वेरी अर्ली ऑन लाइक ही हैड अ वेरी क्लियर विजन कि क्या करना है एक्चुअली जब मैंने अच्छे दिन वाला इनका देखा था ना जी आपको भी ऐसी भावनाएं हुई थी नहीं तब मैंने विश किया था मेरी विश पूरी होने के लिए इतना सारा कुछ हो रहा है क्या बात है आपकी अपनी डीपी चेंज करके भगवान जी की फोटो लगा लीजिए अब झट से पट थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग आवर टाइम आपका इतना बिजी स्केड्यूल है थैंक यू सो मच एंड ऑल द बेस्ट होप टू आप फिर कोशिश करिएगा आने की स्टूडियो में जब जुलाई में आएंगे थैंक यू सो मच Please welcome on stage Amit Tandon!